بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تؤسر وتمم بالخير. تمارين exercises. أجب عن الأسئلة الآتية. آنے والے سوالوں کے جواب دیں. ما اسم الطالب الجديد؟ نئے اسٹوڈنٹ کا کیا نام ہے؟ ما یہاں پہ آپ کو پتا ہے کہ یہ ما الاستفہامیہ ہے کیونکہ یہ سوال پوچھنے کے لیے استعمال ہوا ہے. اسم جو ہے یہاں پہ مضاف ہے اور الطالب الجدیدی مضاف الیہ ہے. اسم ان کا لفظ اور ابن ان کا لفظ یہ ہمیشہ مضاف کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں. تو جب بھی اسم اور ابن کا لفظ آپ کے سامنے آئے گا تو وہ مضاف کے طور پہ استعمال ہوں گے, یعنی وہ کسی نہ کسی کی ملکیت کے لیے استعمال ہوتے ہیں. ظاہری بات ہے جو نام ہے وہ بھی کسی نہ کسی کا کوئی نام ہوتا ہے, اور جو بھی بیٹا ہوگا وہ کسی نہ کسی کا بیٹا ہوگا, تو اس لیے یہ دونوں مضاف کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں. جی, تو آپ کو نام اس کا یاد ہے؟ اسمہ ہمایون, اس کا نام جو ہے وہ ہمایوں ہے. اور اسمن کا حمزہ جو ہے یہ حمزۃ الوصل ہے, اور جب اسے ملا کے پڑھیں گے تو پھر یہ لکھنے میں آئے گا لیکن پڑھنے میں نہیں آئے گا. اور جب آپ اس کو شروع میں یہ جب جملے کے شروع میں آئے گا تو پھر اس کو زیر کے ساتھ پڑھیں گے. جو ال کا اسم کا جو حمزہ ہوتا ہے الف لام کا, وہ ہمیشہ زبر کے ساتھ پڑھا جاتا ہے, جیسے الحمدللہ رب العالمین. اور اسمن اور ابنن کا حمزہ جو ہے جب یہ جملے کے شروع میں آئے گا تو پھر یہ زیر کے ساتھ پڑھا جائے گا. اینا کانت الاقرب, بچھو کہاں پہ تھا؟ تو کانت تحت مکتبی ہشامن, وہ ہشام کے ڈیسک کے نیچے تھا. کانت مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے, اور اقرب ہم نے پڑھا ہے کہ یہ مؤنث کے طور پہ عربی میں استعمال کرتے ہیں. تو کانت اٹ واز یعنی یہ تھا, تحت نیچے, مکتب ہشامن, ہشام کے ڈیسک کے, تو یہ ہشام کے ڈیسک کے نیچے تھا. من الذی قتلہا, کس نے اسے مارا؟ جی, تو ہم نے پڑھا ہے لیسن میں کہ قتلہا ہشامن, ہشام نے اسے مارا. تو قتلہ مارا فعل و فاعل, اور ہا اسے, یعنی یہ جو ہا کی ضمیر ہے یہ اقرب کے لیے استعمال ہوئی ہے, اور ہشام جو ہے یہ آپ کا فاعل ہے. اب یہاں پہ آپ ایک چیز نوٹ کریں کہ یہاں پہ قتلہ جو ہے آپ کا فعل ہے, سوری, اور اس کے بعد ہشام جو ہے یہ آپ کا فاعل ہے, رائٹ. تو یہاں پہ آپ کا جو مفعول ہے وہ کیا ہے؟ یہاں پہ آپ کا جو آبجیکٹ ہے یا مفعول ہے وہ ہا کی ضمیر ہے جو کہ اقرب کے لیے استعمال ہوئی ہے. تو یہ جو اٹیچڈ پروناؤنس ہوں گے جب یہ مفعول کے طور پہ استعمال ہوں گے تو یہ فعل کے ساتھ پھر جو ہے یہ متصل ہو کے آئیں گے, یعنی فعل کے ساتھ جڑ کے آئیں گے. تو یہاں پہ آپ نے ایک چیز نوٹ کی ہوگی کہ یہاں پہ آپ کا جو آبجیکٹ ہے, جو آپ کا مفعول ہے, وہ یہاں پہ مقدم ہو گیا. مقدم کا مطلب ہے کہ وہ آگے آ گیا. کس سے آگے آ گیا؟ فائل سے آ گیا. عام طور پہ فائل پہلے آتا ہے, لیکن جب آپ کا مفعول جو ہے وہ آبجیکٹ کے طور پہ یعنی اٹیچڈ پروناؤن کے طور پہ استعمال ہوگا تو پھر وہ فاعل سے پہلے آ جائے گا. جیسے ہم کہتے ہیں خلق اللہ الارض, تو خلق فعل, اللہ اسم الجلالہ فاعل, الارض والسماوات وہ آپ کے دونوں جو آبجیکٹ یعنی مفعول ہو جائیں گے. تو عام طور پہ آپ کا جو آبجیکٹ ہے مفعول ہے وہ فاعل کے بعد آتا ہے, لیکن جب آپ کا آبجیکٹ اٹیچڈ پروناؤن ہوگا جیسے کہ آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں تو پھر وہ فاعل سے پہلے آ جائے گا. بما قتلہا, اس نے اسے کس چیز کے ساتھ مارا؟ تو ہم نے دیکھا تھا کہ قتلہا بحذائہ, اس نے اسے اپنے جوتے کے ساتھ مارا. تو قتلہ اس نے مارا, ہا اسے, اور بحذائہ یہاں پہ جو ہے اس کے جوتے کے ساتھ. اور ہم نے دیکھا تھا کہ جو بھی انسٹرومنٹ ہوگا یا جو بھی ویپن ہوگا یا اس جو بھی ہتھیار ہوگا, یہاں پہ جو ہے جوتا ہتھیار کے طور پہ استعمال ہوا ہے, تو وہ ہمیشہ بی کی پریپوزیشن کے ساتھ آئے گا. ایہ سورۃ حفظ علی, علی نے کون سی سورہ یاد کی؟ حفظ سورۃ العلق, اس نے سورہ علق یاد کی. حفظ آپ کا جو ہے یہاں پہ فعل و فاعل, اور سورۃ العلق یہاں پہ آپ کا مفعول بہی یعنی آبجیکٹ بن جائے گا. صحیح ما یلی, اب یہ جو آپ کے سامنے جملے آ رہے ہیں آپ نے ان کو صحیح کرنا ہے. قال المدرس لعلی, جی قال کی جو فعل ہے وہ ہمیشہ علی کی پریپوزیشن کے ساتھ آتا ہے, تو یہ چیز بھی آپ نوٹ کریں. قال المدرس لعلی, ٹیچر نے علی سے کہا اقتل الاقرب, بچھو کو مار دو. جی, تو کس سے کہا استاد نے؟ قال المدرس لہشام, بیسیکلی استاد نے ہشام سے کہا تھا, تو یہ علی نہیں ہے بلکہ ہشام ہے,
तो यहाँ पे ये जो है, यहाँ पे मिस्टेक है जिसको आपने सही करना है। उसके बाद है क़ाल अल मदरिस लि हिशामिन इफ्तह नवाफिदा, उस्ताद ने हिशाम से कहा कि खिड़कियाँ खोलो, तो उस्ताद ने हिशाम से नहीं बल्कि अब्दुल्ला से कहा था, तो हम कहेंगे क़ाल अल मदरिस लि अब्दिल्ला। तो यहाँ पे जाहिर बात है जब हर्फ जर लाम आ गया तो फिर उसके बाद आपका नाउन जो है वो मजरूर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा ले अब्दिल्ला। क़ाल अल मदरिस लि अब्दिल्ला इफ्तह नवाफिदा, उस्ताद ने अब्दुल्ला से कहा कि खिड़कियाँ खोलो। क़ाल अल मदरिस लि हुमायून, अब यहाँ पे हुमायूं का लफ्ज़ जो है ये ममनू मिन सर्फ़ है क्योंकि ये नॉन अरबिक यानी उजमा, या आप इसको नॉन अरबिक नाम कहेंगे, तो जो नॉन अरबिक नाम होते हैं वो सारे के सारे ममनू मिन सर्फ़ होते हैं। क़ाल अल मदरिस लि हुमायून, तो उस्ताद ने हुमायूं से कहा इधहब इलल हम्मामी वग़्सिल यदैका, बाथरूम जाओ और अपने हाथ धो लो। जी तो किससे उस्ताद ने कहा था? क़ाल अल मदरिस ले अबी बकरिन, तो उस्ताद ने बेसिकली अबू बकर से कहा था ले अबी बकरिन। उसके बाद है क़ाल अल मदरिस ले अलीन इहफ़ सूरत नबई, उस्ताद ने अली से कहा कि सूरह नबा याद करो, तो उस्ताद ने बेसिकली क़ाल अल मदरिस ले अलीन, जी तो मेरे ख़्याल में इसमें जी यहाँ पे तो सूरत नबा का नहीं बल्कि उसने सूरत तीन का कहा था, जी यहाँ पे ये गलती है। तो क़ाल अल मदरिस लि अलीन इहफ़ सूरत तीन, उस्ताद ने अली से कहा कि सूरत तीन याद करो। तअम्मल, गौर कीजिए। अच्छा ये भी फ़ेलुल अम्र है लेकिन इंशाल्लाह ये हम आगे जाके पढ़ेंगे कि ये फ़ेल की कौन सी किस्म है। अभी तक हम जो फ़ेल पढ़ रहे हैं वो अफ़आल हैं जो कि जिनकी तीन हरूफ मादा होते हैं यानी थ्री रूट लेटर्स होते हैं, और आगे फिर इंशाल्लाह बुक थ्री में हम जाके पढ़ेंगे कि कुछ अफ़आल ऐसे होते हैं जिनके हरूफ मादा तीन भी होंगे, तीन से ज़्यादा भी होंगे। अबू बकरिन व ली अबी बकरिन, जी तो जब आपका अबू बकर मरफू के तौर पे आएगा तो ये अबू के साथ आएगा जब आपका ये नाउन है, और जब ये हर्फ जर के बाद आ जाएगा तो ये मजरूर होगा, तो ये फिर अबू से अबी में तब्दील हो जाएगा। जैसे आप हदीस में भी सुनते हैं अन अबी हो रही रहता, तो अन के बाद आप देखेंगे कि अबी होगा, वो कभी भी अबू नहीं होगा क्योंकि अन हर्फ जर है और उसके बाद नाउन जो है वो हमेशा मजरूर होता है। तो जब भी अबू का लफ्ज़ मजरूर आएगा तो ये अबी में तब्दील हो जाएगा। ये आगे आप देख भी लें कि जो बेसिकली अरबी में हम कहते हैं अल अस्माउल खमसा, तो पांच अस्मा ऐसे हैं जब मुदाफ के तौर पे इस्तेमाल होंगे तो फिर उनका एराब इस तरह से आएगा। अब अभी हम पांचों की बात नहीं कर रहे, अभी हम अबू पे इक्तफा करेंगे और फिर इंशाल्लाह लेसन नंबर 16 में फिर हम मज़ीद आगे जाके इसके बारे में पढ़ेंगे। वैसे अबू, अखू और इसी तरह से रू और उसके बाद जो है वो फू, ये चार हैं जो कुरान मजीद में इस्तेमाल हुए हैं, और हमू एक है पांचवा जो कि सुसर को भी कहते हैं और देवर को भी कहते हैं, फिर इंशाल्लाह उनके बारे में हम आगे जाके पढ़ेंगे। तो इनके अस्मा जो है इनके आराब इस तरह से आएंगे, जब ये मुदाफ के तौर पर इस्तेमाल होगा तो फिर ये हालत रफ़ में अबू, हालत नस में अबा और हालत जर में अबी के तौर पे इस्तेमाल होगा। लेकिन अगर ये गैर मुदाफ होगा, मुदाफ आपको पता है कि मिल्कियत या निस्बत के लिए इस्तेमाल होता है, और जब ये गैर मुदाफ इस्तेमाल होगा तो फिर इसका एराब आम इस्म की तरह आएगा, जैसे अबुन, अबन, अबिन, और आपको पता है कि अबुन की जमा जो कुरान मजीद में इस्तेमाल होती है वो है आबाउन, तो अबुन की जमा होगी आबाउन। अब आप इसकी एग्जाम्पल देख रहे हैं, जैसे आप कहते हैं जा आ अबू का, तो यहाँ पे अबू क्योंकि जा आ फेल है और अबू जो है वो फाइल है, तो यहाँ पे अबू का यानी आपके वालिद आए, तो यहाँ पे क्योंकि ये मुदाफ के तौर पे इस्तेमाल हुआ है तो फिर ये अबू के तौर पे इस्तेमाल हुआ है। इसी तरह से आप कहते हैं रईतु अबा का, मैंने आपके वालिद को देखा, तो रईतु फेल व फाइल और अबा जो है यहाँ पे आप देखें ये हालत नस्ब है, तो जब ये हालत नस्ब में इस्तेमाल होगा तो ये अबा में तब्दील हो जाएगा, मैंने आपके वालिद को देखा। और इसी तरह से आप कहते हैं जलस्तु मै अबी का, मैं आपके वालिद के साथ बैठा, तो मैं आपको पता है कि प्रपोजिशन है, तो फिर उसके बाद जो है ये अभी में तब्दील हो जाएगा, तो ये हो जाएगा मैं आपके वालिद के साथ बैठा। इसी तरह से जैसे मैंने आपको बताया अन अभी हो रही रहता, तो जब भी अन की प्रपोजिशन आएगी या कोई भी प्रपोजिशन आएगी तो फिर उसके बाद हम अभी इस्तेमाल करेंगे। लेकिन वैसे अगर आप इसको मुदाफ के अलावा इस्तेमाल करेंगे तो फिर आप सिर्फ कहेंगे जा अबुन, यानी एक वालिद आया,
और इसी तरह से आप कहते हैं रईतु अबन, मैंने एक वालिद को देखा, जलस्तु मा अबिन, मैं एक वालिद के साथ बैठा। वो किसी के भी वालिद हो सकते हैं, लेकिन जब आप इसको मुदाफ़ के तौर पर इस्तेमाल करेंगे अबू अबा अबी, तो फिर ये जो है इस तरह से हालत रफ़ में इस तरह से, यानी अबू नस्ब अबा और जर में हालत जर में अबी के तौर पर इस्तेमाल होगा। उसके बाद हम देखते हैं फ़ेलुल अम्र के बारे में। इसके बारे में मैंने आपको पहले सबक में जो है वो डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है, और उसमें मैंने आपको बताया था कि जो आपका फ़ेलुल अम्र है वो दो तरह का होता है। पहली बात यह कि फ़ेलुल अम्र जो है मुदारे के सारे सीगे हैं, 14 सीगे हैं, उनसे बनता है। जब भी आप बात करेंगे मुखातब की, तो आप उसे कहेंगे कि ये फ़ेलुल अम्र बराह रास्त हुक्म है, यानी ये डायरेक्ट कमांड है। लेकिन अगर आप गायब की और मुतकल्लिम की बात करेंगे, तो उसके साथ भी फ़ेलुल अमर बनेगा, लेकिन वो इनडायरेक्ट कमांड होगी, यानी उसको आप बिलवास्ता हुक्म कहेंगे या इनडायरेक्ट कमांड कहेंगे। और वो जब भी आएगा तो वो लामुल अमर के साथ आएगा, यानी जब उससे पहले लाम लग जाएगी और लाम के बाद आपका जो इसम है वो मजजूम यानी साकिन हो जाएगा। तो जैसे आप कहते हैं लियधब, यानी उसे जाने दो या उसे चाहिए कि वो जाए, तो लियधब वो इंशाल्लाह हम आगे जाके पढ़ेंगे। लेकिन अब हमने जो शुरू किया है वो ये कि मुखातब जो है उसके जो 6 सीगे हैं उससे हमने फ़ेलुल अमर किस तरह से बनाना है, और इसको हम क्या कहते हैं, फ़ेलुल अमर भी कहते हैं या आप इसको डायरेक्ट कमांड कहते हैं, बराह रास्त हुक्म, जो कि आपके शख्स जो शख्स आपके सामने खड़ा हो, या दो हों या दो से ज़्यादा हों, मर्द हों या औरत हों, या मर्द हों या औरतें हों, तो उसके लिए जब आप फ़ेलुल अमर इस्तेमाल करेंगे, तो फिर वो हम मुखातब के ये जो 6 सीगे हैं तज़हबु तज़हबानी तज़हबूना तज़हबीना तज़हबानी और तज़हबना, हम उससे बनाएंगे। जैसे यहाँ पे आप देखें फ़ेलुल अमर जो है वो मदारे मुखातब के 6 सीगों से बनता है। ये किस तरह से बनता है ये हम पहले पढ़ चुके हैं, और यहाँ पे भी उसकी डिटेल्स फिर दोबारा से आ गई हैं। इक़रा मा यली, पढ़िए जो कि आपके आगे आ रहा है। जैसे आप कहते हैं अंत तकतुबू, तो बेसिकली तकतुबू जो है ये आपको पता है कि मुदारे मुखातब का सीगा है, राइट, आप लिखते हैं या तू लिखता है, तो हमारे पास फ़ेल क्या है, तकतुबू। अब फ़ेलुल अमर कैसे बनता है, सबसे पहली चीज़ हमने क्या करनी है कि जो आपका मुदारे होगा आपने उसको साकिन कर देना है, जैसे कि यहाँ पे साकिन हो गया। तो आपने ये चीज़ भी नोट करनी है कि मुदारे जो है वो साकिन होता है, उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। पहली वजह आपके सामने आ गई है कि जब भी फ़ेलुल अमर बनेगा तो आपका मुदारे साकिन हो जाएगा या मजजूम हो जाएगा। फिर उसके बाद दूसरी चीज़ आपने ये करनी है कि आपने अलामत मुदारे को भी ख़त्म कर देना है, तो आपने अलामत मुदारे भी हटा दी। अब ये पढ़ा जा सकता है, नहीं पढ़ा जा सकता, क्योंकि काफ़ जो है साकिन है, और अरबी में कोई भी लफ्ज़ साकिन हर्फ से शुरू नहीं हो सकता। अब इसको पढ़ने के लिए हम एक हमज़ा लगाएंगे जो कि हमज़ातुल वसल होगा, और हमज़ातुल वसल के ऊपर कौन सी हरकत आएगी, पेश आएगी या ज़ेर आएगी, तो अगर ये बाब नसरा यनसुरु से होगा तो फिर हमज़ातुल वसल के ऊपर पेश आएगी, वरना हमेशा उसके नीचे ज़ेर आएगी। और ये तब होगा जब हम उन अफ़ाल की बात करेंगे जिनके हरूफ मादा 3 होते हैं। तो यहाँ पे अब ये हो गया उखतुब। तो बेसिकली बाब नसरा से जो भी यनसुरु से जो भी फ़ेल आएगा उसका फ़ेलुल अमर जो है वो पेश के साथ बनेगा। और आसान लफ्ज़ों में आप ये भी कह सकते हैं कि आप देखेंगे कि जो आपका दूसरा रूट लेटर है, यानी कि पहला तो साकिन होगा, दूसरा आपका जो हर्फ मादा है अगर उसके ऊपर पेश होगी तो फिर आपका जो हमज़ातुल वसल है उसके ऊपर भी पेश आएगी। तो यहाँ भी शेख साहब ने हमें बताया कि पेश यानी हम पेश वाला अगर यानी बाब नासरा से होगा तो फिर उसका जब आप फ़िलुल अमर बनाएंगे तो उसका हमज़ा जो है वो भी पेश के साथ आएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये हो जाएगा उकतुब। इसी तरह से अंत तदखुलू, फिर सेम आपने क्या करना है, तदखुलू को पहले आपने साकिन कर देना है, फिर उसके बाद अलामत मदार हटा देंगे, और फिर उसके बाद आप हमज़ा लगा देंगे, और फिर आप उसको पेश के साथ पढ़ेंगे क्योंकि यहाँ पे भी पेश मौजूद है, तो आप कहेंगे उदखुल, अंदर आइए। इसी तरह से आप कहते हैं उखरज मिनल फसल या बशीरू, ए बशीर क्लास से निकलो, तो यहाँ पे उखरज बेसिकली खराजा या खुरजू से उखरज हो गया। उक्तुब दरसा का या अली, ए अली अपना सबक लिखो, कतबा यक्तुबू से उक्तुब हो गया। उसजुद लिल्लाह, अल्लाह सुबहान तआला को सजदा करो, तो सजदा यस्तजू से उसजुद हो गया। और सजदा जो है ये भी लाम की प्रपोजिशन के साथ हमेशा आता है, और काला जो है ये भी हमेशा लाम की प्रपोजिशन के साथ आता है। तो ये दो जो है अफ़आल आप लिख लें कि काला और सजदा ये हमेशा लाम की प्रपोजिशन के साथ आते हैं, जैसे वइद काला रब्बुका लिल मलाइकाती। तो इसी तरह से यहाँ पे भी आप देखें कि उसजुद लिल्लाही, यानी सजदा सिर्फ और सिर्फ अल्लाह सुबहान तआला को करो।
उसके बाद है उनजर इला दाकल जबली, उस पहाड़ को देखो, नजर आई अंजर उसे उनजर हो गया, देखिए फेल अमर, उक्तुल हादे हैयता या अम्मी, ए चचा जान इस सांप को मारो। तो यहाँ पे कतला यकतल उसे उक्तल, उदखुल या हामिद, हामिद दाखिल हो जाओ, दाखला यदखुल से उदखुल हो गया, उश्कुर रब्बा का अपने रब का शुक्र अदा करो, यानी हमेशा अपने रब का शुक्र अदा करना चाहिए, तो शकरा यशकुरु से उश्कुर। इसी तरह से सकता यस्कुतु से उस्कुत, या वलदु ए लड़के खामोश हो जाओ, और कनसा यकनुसु से उकनुस हादिल गुरफा था, इस कमरे को साफ़ करो, यानी उकनुस जो है बेसिकली ये झाड़ू देने के लिए भी इस्तेमाल होता है और वैक्यूम क्लीन करने के लिए भी इस्तेमाल होता है। तो अगर किसी के पास मकनसतुन यानी वैक्यूम क्लीनर है तो आप कहेंगे उकनुस हादिल गुरफा था बिल मकनसती, यानी जो कि आपका वैक्यूम क्लीनर है उसके साथ आप, या आपका जो झाड़ू है उसको भी आप मिकनसा, सॉरी मिकनसा कह सकते हैं, तो उकनुस हादिल गुरफ़ा बिल मिकनसा थी, यानी इस कमरे को झाड़ू के साथ या वैक्यूम क्लीनर के साथ साफ करो। उसके बाद हमारे पास बा यानी दूसरा बाब आ गया। मैंने आपको बताया था कि चार अबवाब हैं जिनके बारे में हम पढ़ेंगे, नौसरा दाराबा फातहा और समय। फिर उसके बाद दाराबा से फेल अमर कैसे बनेगा, जैसे आप देख रहे हैं दाराबा यदरिबू और फिर उससे बन जाएगा इदरिब, और ये इदरिब कैसे बना, यहाँ पे आप देखें अंत तजलिसु, यानी हमारे पास जो फेल है वो तजलिसु है, और तजलिसु में हमने क्या करना है, एंडिंग को साकिन करना है, हर्फ मदारे हटा देना है, और फिर उसके बाद देखना है कि क्या ये पढ़ा जा सकता है, अगर पढ़ा जा सकता है तो आपका सीगा तैयार है, और अगर नहीं पढ़ा जा सकता तो फिर आपने हमज़ा लगाना है, और हमज़ा जो है उसके ऊपर या तो पेश आएगी या ज़ेर आएगी। पेश सिर्फ उस वक्त आएगी जब या आपके दूसरे हर्फ पे पेश होगी, अगर उस पर पेश नहीं है दूसरे हर्फ पे, यानी बाकी जितने भी अबवाब हैं उनमें हमेशा आप जो है उनको ज़ेर के साथ पढ़ेंगे। तो यहाँ पे जैसे शेख साहब हमें बता रहे हैं कि ज़ेर के साथ ज़ेर ही पढ़ी जाएगी, तो हम इसको कहेंगे इजलिस, यानी तुम बैठो, और यहाँ पे आप देखें कि यहाँ पे हमने जलसा यजलिस, उससे फिर आपका जो फेल अमर बनेगा वो होगा इजलिस। अंता तख्सिलु, फिर इसी तरह से तख्सिल, और फिर ये पढ़ा नहीं जा रहा तो फिर हम कहेंगे इग्सिल, यानी तुम धो लो। एक मर्द से बात हो रही है क्योंकि आपके सामने जो जिससे आप बात कर रहे हैं वो है अंता, तो इसलिए हम मर्द से बात कर रहे हैं, और अगर मुअन्नस होगी तो फिर हम कहेंगे इग्सिली। इसी तरह से है इजलिस होना या बिलाल, बिलाल यहाँ बैठो। इग्सिल वजह का बिसाबून, अपना चेहरा साबुन के साथ धो लो। इर्जे बाद सायातिन, 1 घंटे के बाद वापस आओ या आ जाओ। इनजिल मिन सियारत या अखी, मेरे भाई गाड़ी से नीचे उतर जाओ। قال الله تعالى لموسى, अल्लाह सुबहानहु तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, और यहाँ पे देखें काला आ गया, तो फिर उसके बाद आप प्रेपोजिशन देखें मूसा अलैहिस्सलाम के साथ ली की प्रेपोजिशन आई है, और अलैहिस्सलाम बेसिकली ये क्या आपकी कंस्ट्रक्शन बनेगी, अस्सलाम यहाँ पे आपका क्या बनेगा, मुब्तदा, और अलैहि जार मजरूर खबर बनेगी। तो बाज़ अवक़ात एक जुमले में दो से ज़्यादा जुमले भी आ सकते हैं, यानी उसमें जुमला फेलिया भी आ सकता है और जुमला इसमें भी आ सकता है। तो यहाँ पे आपको स्लाइड कौन सी चेंज कर दूँ, अभी आपको कौन सी स्लाइड नज़र आ रही है, दौरा भाई यदरिब इदरिब वाली है ना, तो जैसे कुरान मजीद में है इदरिब बेअसाकल हजर, यानी इस पत्थर को यानी अपनी उसके साथ जो आपकी स्टिक है उसके साथ हिट कीजिए। तो यहाँ पे देखें जो मुसहफ हम मदीना मुनवरा में पढ़ते हैं जैसे मदनी मुसहफ भी कहते हैं, तो उसमें जो हमज़तुल वसल होता है ना उसके ऊपर ये छोटी सी साद जो है, साद का जो है उसका जो हेड होता है या नेक होती है उसको लिख दिया जाता है, लेकिन जो हम मुसहफ पाकिस्तान इंडिया में पढ़ते हैं इंडो पाक जो हमारा वर्जन होता है उसमें उसके नीचे ज़ेर ऑलरेडी लिखी होगी, तो ये हमारे लिए पढ़ना आसान होगा जो इंडो पाक मुसहफ है। लेकिन अगर आप मदीना मुनव्वरा में आते हैं मक्का मुकरमा में हैं और वहाँ पे आप मुसहफ पढ़ रहे हैं, तो फिर वहाँ पे आपको इस चीज़ का ख्याल रखना होगा कि आपने उसको ज़ेर के साथ पढ़ना है, आप उसको पेश के साथ या ज़बर के साथ नहीं पढ़ेंगे। तो इदरिब बेअसाकल हजर। उसके बाद हमारे सामने बाब फतह यफ्तहू, और फिर उससे भी फेल अमर इफ्तह यानी ज़ेर के साथ ही बनेगा, जैसे आप कहते हैं अंत तदहबू, तू जाता है, तदहब तदहबू यानी हमारे पास फेल है, हमने उसको साकिन किया तो बन गया, यहाँ पे उसको साकिन कर दिया और उससे पहले अलामत मुदारे हटा दी, पढ़ा जा रहा है नहीं पढ़ा जा रहा क्योंकि साकिन है, उससे पहले हम क्या लगाएंगे, पेश लगाएंगे या ज़ेर लगाएंगे, ज़ेर लगेगी क्योंकि हमारे पास यहाँ पे पेश मौजूद नहीं है, तो फिर यहाँ पे हम इसको ज़ेर को लगा देंगे और ये बन जाएगा इधब। सेम तरीक़ाकार है अल्हम्दुलिल्लाह, 3-4 दफ़ा एक्सप्लेन हो चुका है, उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा।
इसी तरह से आप कहते हैं अंत तफ्तहु, तू खोलता है, तफ्तहु तू खोलता है, फिर आपने इसको साकिन किया, अलामत मुदारे हटाई, और नहीं पढ़ा जा रहा तो उससे पहले आपने हमजतुल वसल लगा दिया और उसके नीचे ज़ेर लगा दी, तो ये हो गया इफ्तह, यानी तू खोल। इफ्तह किताबा का या इब्राहिम, ए इब्राहिम अपनी किताब को खोलो। यहाँ पे हा साकिन है, अगर उसके बाद अल होता तो हम उसको ज़ेर से मिला के पढ़ते, लेकिन अगर उसके बाद अल नहीं है या हमजतुल वसल नहीं है तो अब हम उसे साकिन के तौर पे ही पढ़ेंगे, इफ्तह किताबा का या इब्राहिम। इसी तरह से एहफ़ दरसा का अपना सबक याद करो, इकरा हादे दरसा, ये सबक पढ़ो। और इसी तरह से है इधब इलल मस्जिद, मस्जिद जाओ। और इरकब दर्राजा का, अपने बाइसिकल पे सवार हो जाओ, यानी अपने बाइसिकल को चलाओ। रखे बाई यरकबू इरकब, इरकब मायना या बनैया, इरकब मायना कुरान मजीद में भी है। उसके बाद है इल अब मा उख्ते का या इस्माइलू, इस्माइल अपने भाई के साथ, अपनी बहन के साथ खेलो। इशरब मा अन बारिदन, ठंडा पानी पियो। और फिर उसके बाद है अना मकतबुल बरीदी या आखी, पोस्ट ऑफिस कहाँ पे है ए मेरे भाई, अना ला अदरी, मैं नहीं जानता। इस अल राक रजुल, उस आदमी से पूछो, अना रजुलुन गरीबुन, मैं एक स्ट्रेंजर हूँ। अच्छा, यहाँ गरीब जो है इसका मतलब पुअर नहीं है बल्कि स्ट्रेंजर है। अरबी में गरीब का लफ्ज़ स्ट्रेंजर के लिए, यानी उस शख्स के लिए इस्तेमाल होता है जिसको आप ना जानते हो, या वो शख्स जो कि उस मुल्क के लोगों को ना जानता हो, तो वो कहता है अना रजुलुन गरीबुन, मैं यहाँ पर स्ट्रेंजर हूँ। तो सअला यसअलू, और फिर उससे आपका फ़ेलुल अमर जो है वो इस अल बनेगा। इससे दो फेलुल अमर बनते हैं, इस अल भी बनता है और सल भी बनता है। कुरान मजीद में दोनों तरह से इस्तेमाल हुआ है, आम तौर पे जब ये जुमले के शुरू में है तो फिर ये सल के तौर पे इस्तेमाल होता है, जैसे सल बनी इसराइल। इरफा रासा का अपना सर उठाओ, इरफा सौता का अपनी आवाज़ बुलंद करो। अब देखिए ज़ुबानें कैसे तब्दील होती हैं, उर्दू में हम इसका तर्जमा कर रहे हैं इरफा रासा का अपना सर उठाओ और इरफा सऊता का अपनी आवाज़ बुलंद करो। तो यानी जो लगात होती हैं वो तख्तलिफ में लगात, वो एक दूसरे से मुख्तलिफ होती हैं, लेकिन आइडिया ऑलमोस्ट सेम ही होता है। उसके बाद है क़ाल अल्लाह तआला फ़िल क़ुरआन, अल्लाह सुबहान तआला ने कुरान मजीद में फ़रमाया इक़रा बिस्म रब्बिकल लज़ी ख़लक़, पढ़िए अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया। तो यहाँ पे इक़रा यहाँ पे ज़ेर के साथ पढ़ा जाएगा। قال الله تعالى لموسى عليه السلام, अल्लाह सुबहान तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा इذهب الى فرعون, यहाँ पे भी देखें कि इذهب बेसिकली ذهب يذهب उसे इذهب, तो ये भी ज़ेर के साथ पढ़ा जाएगा। अब इंशाल्लाह आप कोई भी मुसहफ पढ़ रहे हों, चाहे वो मदनी हो चाहे वो इंडो पाक वर्जन हो, तो उसमें इंशाल्लाह आपको जो सलासी मुजरद के अफ़ाल हैं उसमें फ़ेल अमर जो है वो पढ़ना इंशाल्लाह आपके लिए आसान होगा। वक़ाला इذهب انت واخوك, आप जाओ और आपका भाई जाए। तो यहाँ पे देखिए इधब के बाद अंता जो है तौकीद के लिए इस्तेमाल हुआ है, इसको ज़ोर देने के लिए इस्तेमाल हुआ है, और फिर उसके बाद यहाँ पे अखू का भी आ गया है, जब जो कि इंशाल्लाह हम आगे जाके पढ़ेंगे कि अखुन का जो इसम है जब वो भी मुदाफ के तौर पे इस्तेमाल होगा तो वो अखू में तब्दील हो जाएगा, जैसे अबू अखू। तो ये दो असमा इंशाल्लाह आपके अब क्लियर हो गए हैं। उसके बाद तीन अफ़ाल ऐसे हैं जो कि खिलाफ़ कायदा आते हैं, इसको मैं आप पहले एक्सप्लेन कर चुका हूँ, इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपको याद होगा, और अगर याद नहीं है तो आप काइंडली वो लेसन थोड़ा सा आप उसको रिव्यू कर लीजिएगा। तीन अफ़ाल ऐसे हैं कुरान मजीद में या अरबी में जो कि खिलाफ़ कायदा आते हैं, जैसे ताकुलू से बन गया कुल, ताखुदू से बन गया खुद, और तामुरु से बन गया मुर। तो ये तीन अफ़ाल ऐसे हैं जिनसे पहले हमजतुल वसल नहीं आया, और उसकी रीज़न भी मैंने आपको बताई थी कि वो थोड़ा सा पढ़ने में मुश्किल होता है, तो इसलिए अरब ने क्या किया, उन्होंने हमजतुल वसल को भी ड्रॉप कर दिया और उन्होंने कहा कि हम इसको इस तरह से पढ़ेंगे कुल खुद व मुर। तो ये तीन अफ़ाल ऐसे हैं जो कि खिलाफ कायदा आते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे हमारा ये लेसन इख्तिताम पज़ीर होता है, क्योंकि इंशाल्लाह फिर आगे बहुत सारी प्रैक्टिस है जो कि हमने करनी है, तो वो फिर इंशाल्लाह हम आगे आगे आने वाले लेसन में करेंगे। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।